हे गाइस, ये जो आप बैग देख रहे हैं, इसके हमने अभी अभी अनबॉक्सिंग की है और सोशल मीडिया पर अभी मेरी इसी की ऐड चल रही है। तो आपको मैं बताता हूँ कि इसका ये बैग कैसा क्या है। देखिए, बहुत ही खूबसूरत है ये और शिप कंपनी का है ये। और इसका जो कलर है वो ब्लू है। क्योंकि मैं वीडियो रात में बना रहा हूँ तो इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो सकता है लाइट की वजह से। पूरा ब्लू कलर है। और इसकी क्वालिटी की अगर बात करें तो देखिए कि एक नंबर से क्वालिटी है। इसमें जो है तो देखिए अंदर का है काफ़ी अच्छा। एक खाना ये है इसका और एक खाना ये है, दो। और एक खाना आप देख सकते हैं यहाँ पर है, ये यहाँ पर चेन लगी हुई है, तीन। और एक खाना आप देख सकते हैं यहाँ पर है, चार। इसमें चार खाने हैं टोटल। और यूँ उसका उल्टा करेंगे अपन तो देखिए इसके अंदर ये पहिए लगे हुए हैं और ये पूरा गोल पहिए लगे हैं और ये गोल पहिए है इसके अंदर जो बहुत ही मजबूत है। यानी ट्रैवल के लिए बहुत अच्छा बैग है ये। तो अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसका डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, आप उसको वहाँ पर जाके ऑर्डर भी कर सकते हैं। इसमें कलर्स भी अवेलेबल है, साइट पर जाके आप कलर भी दे सकते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत और क्वालिटी भी अच्छी है इसकी। थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए।